अरे बहू, ये क्या सरप्राइज है मेरे लिए। तभी इसकी बहू कहती है बस कुछ सेकंड रुकिए और फिर आंख की पट्टी खोल देती है और कहती है ससुर जी ये सारे के सारे झूठा बर्तन साफ कर दो। तो कहता है ये क्या बदतमीजी कर रही है मेरे साथ। तो कहती है अब तो आपको घर का काम करना ही पड़ेगा। तो कहता है अपने बेटे से बता दूंगा ना, तो अभी के अभी तुझे घर से निकाल फेंकेगा। तभी इसका बेटा आ जाता है और कहता है पापा से ऐसे क्यों बात कर रही है, ये तेरा काम है तो तू ही ना करेगी। तो कहती है विवेक देखो बात ऐसी है, तुम ड्यूटी चले जाते हो इसीलिए तुम्हें कुछ नहीं पता। एक दिन घर का सारा काम निपटा कर बैठी ही थी, तभी ससुर जी बगल में आकर बैठ कर कहने लगे बगल वाले घर की बहू कितनी अच्छी है, काम करने के लिए ड्यूटी आती जाती है, कम से कम घर में बैठकर टाइम पास तो नहीं करती है ना। तो बस विवेक मैं यही बता रही हूँ कि मेरा भी जॉब लग गया है और मैं भी अब ड्यूटी जाऊंगी, तो घर का काम इन्हें सिखा रही हूँ। मेरी कसम है बेटा, रुक जाओ, तुम्हारे जिंदगी में बहुत परेशानी आ रही है, तो बस ये आज मैंने सुबह सुबह अपने घर को रंग पेंट करने लगता हूँ, क्योंकि आज है दिवाली और दिवाली के दिन अपना घर चमकना ही चाहिए। फिर अपना छत पे लड़ी लगाया, फिर मैं नहा धोआ कर तैयार हो जाता हूँ, उसके बाद खाना खा लेता हूँ। खाना खाने